Good morning, students. My name is Vidhi, and today we are going to read about the central idea of the poem Childhood, which is written by Marcus Nathan. Let's read it. So, in this poem, the poet wonders when he lost his childhood. इस कविता में कवि को हैरानी होती है कि उसने अपना बचपन कब खो दिया. He wonders whether his childhood went when he crossed the age of 11. उसको हैरानी होती है कि उसने अपना बचपन तब खो दिया जब उसने 11 साल की उम्र पार कर ली. कि क्या उसने अपना बचपन तब खो दिया जब उसने 11 साल की उम्र पार कर दी. और did he lose his childhood when he gained wisdom and came to know that hell and heaven are not real things. और उसने अपना बचपन तब खो दिया जब उसे पता चला, जब उसको बुद्धि प्राप्त हुई और उसको पता चला कि नरक और स्वर्ग कोई वास्तविक चीज नहीं होती. These cannot be found in geography books. और ये किसी भी भूगोल की किताब में नहीं मिलती. Then the poet wonders whether he lost his childhood innocence when he found the truth about the adults. और तब पोएट को हैरानी होती है क्या कि उसने अपना बचपन की जो इनोसेंस है, नाजुकता है, वो तब खो दी जब भोलापन, इनोसेंस मीन्स भोलापन, तब खो दिया जब उसको अधेड़ उम्र के लोगों की सच्चाई के बारे में पता चला. He found that adults were not as they appeared to be. और उसको पता चला जब उसने पाया कि अधेड़ बड़ी उम्र के जो लोग हैं वो ऐसे नहीं है जैसे वो दिखाई देते हैं. They talked of love, preached of love, but did not act lovingly. वे प्यार की बातें करते हैं, प्यार को उपदेश देते हैं, पर खुद प्यार से नहीं रहते. The poet wonders whether he lost his childhood when he realized that his mind was independent. और पोएट को हैरानी होती है कि क्या उसने अपना बचपन तब खो दिया जब उसको रियलाइज हुआ, उसको महसूस हुआ कि उसका जो माइंड है, उसका दिमाग है, वो अब स्वतंत्र है. He could produce his own thoughts and had no need to follow the thoughts of other. और जब उसको ये एहसास हुआ कि वह अपने खुद के विचार पैदा कर सकता था और उसको अब दूसरों के विचारों को अनुसरण करने की कोई जरूरत नहीं थी. In the end, the poet wonders where his childhood went. और अंत में पोएट को हैरानी होती है कि उसका बचपन कहाँ चला गया. He thinks that it has gone and hidden itself in some infant's face. और वह सोचता है कि यह जा चुका और कहाँ छिपा हुआ है, कि किसी शिशु के चेहरे में छिपा हुआ था. It means that when he sees an infant face, he remembers his own childhood. इसका मतलब यह है कि जब वह किसी बच्चे के चेहरे को देखता है तो उसको अपना खुद का बचपन याद आ जाता है. थैंक यू.